अरे बाप रे फुटबॉल ये ले। अरे ये तो टूट गया। मम्मी मम्मी जल्दी से आ जाओ, पापा तो ये टूटा दिया। अरे बुढ़े तेरा आंखें नहीं है क्या? मछली रखने वाला टाफ तूने टूटा दिया। अरे मैंने नहीं टूटा ये। अरे मुझे पता है किसने तोड़ा। चुटकी आ जाओ, शॉपिंग करने के लिए चलता हूँ। अरे अभी तो कुछ करना पड़ेगा। अरे बाप रे इधर पे तो गाड़ी का टायर है। आइडिया, इससे ही कुछ करना पड़ेगा। ऐसा चीज बनाऊंगा चुटकी और चुटकी का मामी बहुत ही खुश हो जाएगा। अरे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा सामान रेडी हो गया है। अरे चुटकी के मामी जल्दी से आ जाओ, ये देखो मैंने क्या बनाया है तुम लोगों के लिए। पापा ये तो बहुत ही क्यूट है। मेरे प्यारे दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, साथ में सब्सक्राइब जरूर करना। प्लीज दोस्तों 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करा दो।